बिहार दर्शन न्यूज़ बराकर से मैं शाहिद अहमद बोल रहा हूँ। इस वक्त मैं आसनसोल म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के वार्ड नंबर 67 के आरा डंगाल में मदरसा रोड पे खड़ा हूँ। यहीं पर बराकर मुस्लिम प्री प्राइमरी स्कूल भी है और यहाँ पर इस स्कूल के पीछे में एक बहुत बड़ा कचरे का डंप है, जिससे कि हर वक्त यहाँ पर जो है कचरा जमा रहता है। यहाँ पर पॉलीथीन, कैरी बैग वगैरह जो है बहुत सारा रहता है, जो उड़ करके यहाँ के मुकामी बाशिंदों के घर में, लोगों के घरों में जाता है। और स्कूल के अंदर भी कैंपस में भी ये सारा कचरा, कैरी बैग वगैरह उड़ करके, ज़रा सी भी हवा चलती है तो सारा कचरा उड़ करके स्कूल के अंदर चला जाता है। और घरों में भी लोगों के पानी के बर्तन में जो कुछ भी पानी रखा है, खाना रखा है, वो सारा पॉल्यूटेड होता है। यहाँ के लोगों का कहना है कि इस कचरे के अंबार से जो हर वक्त यहाँ पर पूरे मोहल्ले के लोग लाकर यहाँ पर कचरा डालते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे काफ़ी गंदगी रहती है। कभी कभी तो मरे हुए जानवर, कुत्ते, बिल्ली या मुर्गियाँ मर गई, उनको भी लोग लाकर यहाँ फेंक देते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी बदबू और यहाँ पे लोगों का जीना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इस तरह इस कचरे के डंप को यहाँ से हटा करके लोगों के अंदर, लोगों के घरों में ही उनको दे दिया जाए, ताकि वो डस्टबिन में अपने कचरे को रखें। और आइए हम दिखाते हैं यहाँ के यह दृश्य को, किस तरह से यहाँ पे कचरे का अंबार जमा हुआ है। ये देखिए, ये बराकर प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, बराकर प्राइमरी स्कूल और अपर प्राइमरी स्कूल की बिल्डिंग के सामने इस तरह के गंदगी का अंबार, जो कि हेल्थ के लिए भी और आसपास के रहने बसने वालों के लिए भी काफ़ी नुकसानदेह साबित हो सकता है। बच्चे स्कूल से, जो कि स्कूल के बिल्कुल करीब है, ये कचरों का अंबार। बिहार दर्शन न्यूज़ चैनल बराकर से मैं शाहिद अहमद बोल रहा हूँ। मैं इस वक्त आरा डंगाल में बराकर मुस्लिम प्री प्राइमरी स्कूल के बगल में मदरसा रोड जो सड़क है, इस पर खड़ा हूँ। ये स्कूल की इमारत के बगल में कचरे का यहाँ पर इस तरह का अंबार है। यहाँ पर गंदे जानवर, कुत्ते वगैरह सब चल रहे हैं। यहाँ पर कचरा और गंदगी का अंबार लगा हुआ है। यहाँ से स्कूल बस 10 मीटर की दूरी पर है। यहाँ की बदबू स्कूल तक और यहाँ के पास पड़ोस के निवासियों तक पहुँचती है। यहाँ लोगों का ऐसे माहौल में रहना आप खुद देख सकते हैं किस तरह मुश्किल बना हुआ है। इस तरफ जो है इस वार्ड की काउंसलर, 67 नंबर वार्ड की काउंसलर टुम्पा चौधरी की का ध्यान आकर्षित करवाना लोगों की जिम्मेदारी है। वो अपनी समस्या के लिए काउंसलर से कह करके ऐसा प्रबंध करवाएं, ऐसा इंतज़ाम करवाएं कि यहाँ पर कचरा डंपिंग न हो। लोग अपने अपने घरों में डस्टबिन रखें और उसी में कचरा जमा करें और गाड़ी आकर ले जाए। यहाँ पर डंपिंग कई रोज़ पड़ा रह जाता है और इस तरह से यहाँ पे बदबू और गंदे जानवरों का जमावड़ा रहता है। पास में ही एक कुआं भी है, इस कुएं का पानी भी इससे प्रदूषित होता रहता है। यहाँ से पूरी बस्ती के लोग इस कुएं से पानी लेकर के जाते हैं। ये किसी का निजी कुआं है, उस कुएं से भी सारे लोग बस्ती के पानी लेकर जाते हैं। और ये बराकर मुस्लिम अपर प्री प्राइमरी स्कूल है। स्कूल के नज़दीक इतना बड़ा कचरे का डंपिंग दिखाई दे रहा है। एक तरफ तो सेहत पर सरकार ध्यान दे रही है, स्कूल में बच्चों को टीका लगवाया जा रहा है। शेड्यूल के हिसाब से प्राइमरी हेल्थ सेंटर से डॉक्टर्स और नर्सें आकर के लोगों के घर में पूछ कर जाती हैं, आंगनबाड़ी वाली, कि किसी को कोई तबीयत तो ख़राब नहीं है, कोई बीमार तो नहीं है। दूसरी तरफ इस कचरे के अंबार से लोगों की सेहत पर खासा असर पड़ने का इस वक्त भी बराकर आरा डंगाल में मुस्लिम प्राइमरी स्कूल के सामने
ये जो कूड़ा करकट का अंबार लगा हुआ है, डंप होता है यहाँ पे कचरा। यहाँ पर देखिए गंदे जानवरों का जमावड़ा है। और यहीं पर ये बराकर मुस्लिम प्री प्राइमरी स्कूल और अपर प्राइमरी स्कूल की ये बिल्डिंग है। यहाँ से बच्चे निकलकर इसी तरफ से देखिए कुछ स्टूडेंट जा भी रहे हैं। कितना खतरनाक हो सकता है। ये जानवर अक्सर जो है बच्चों पर हमला भी कर दिया करता है। तो इस जानिब कॉरपोरेशन इंतज़ामिया खासतौर से काउंसलर वार्ड नंबर 67 की टुम्पा चौधरी का ध्यान इस ओर ज़रूर आकर्षित होना चाहिए कि इस तरह से यहाँ पे स्कूल के सामने कचरे का डंप न किया जाए, बल्कि घर घर में डस्टबिन दे दिया जाए ताकि लोग अपना कचरा अपने डस्टबिन में रखें और फिर जब गाड़ी आए तो वो सारा कचरा उसमें उंडेल दिया जाए। इस तरह से यहाँ डंपिंग करने से हर वक्त यहाँ पे गंदे जानवरों का जमावड़ा रहता है, जो ये अक्सर जो है लोगों पे, राह चलते लोगों पे, राहगीरों पर हमला भी कर दिया करते हैं। ये देखिए स्कूल के बच्चे भी छुट्टी के बाद इस तरह से इस डंप के ऊपर खेल रहे हैं। ये काफ़ी सेहत के लिए भी नुकसानदेह साबित हो सकता है। इस ओर इंतज़ामिया को भी ध्यान देना चाहिए और यहाँ के लोकल लोगों को भी, बाराकर आरा डंगाल के लोगों को भी चाहिए कि इस जगह पे कचरा आकर डंप ना करें, अपनी बाल्टियों में, अपने डस्टबिन में रखें और फिर जब गाड़ी आए तो उसमें डालें। यहाँ पे कचरा कई रोज़ तक डंप रह जाता है। ये देखिए ये बच्चे सब स्कूल से जा रहे हैं। यहाँ पर एक दुकान भी है। इस ओर फौरन ध्यान देने की आवश्यकता है। यहाँ पर स्कूल भी है और स्कूल के नज़दीक इस तरह का डंप कचरों का सेहत के लिए भी हानिकारक है। देखिए इस वक्त भी एक बड़ा सा जानवर, गंदा जानवर सुअर जो है यहाँ पे चल रहा है। आइए हम यहाँ पर के एक मुकामी बाशिंदे से बात करते हैं, इस बारे में उनका क्या कहना है। क्या नाम हुआ आपका? नाम मोहम्मद खालिद साहब। भाई आप यहाँ से गुजर रहे हैं, यहाँ पर एक बहुत बड़ा ये कचरे का अंबार नज़र आ रहा है और यहाँ पर सामने में प्राइमरी स्कूल भी है। इस कचरे के अंबार से क्या लोगों को तकलीफ नहीं है? बहुत तकलीफ है। क्या इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? इस हमारे बिहार दर्शन न्यूज़ चैनल के माध्यम से आप क्या कहना चाहेंगे काउंसलर को, कॉरपोरेशन के? देखिए इसका तो परमानेंट सोल्यूशन होना ही चाहिए। एक तो रोड के जस्ट किनारे है, दूसरी बात ये किसी न किसी की ज़मीन है। आज नहीं तो कल बिकेगी, कोई ना कोई अपना घर बनाएगा ही बनाएगा। जैसे तो ये तो जस्ट टेम्पोररी जैसे जैसे चल रहा है, इसमें भी बहुत तकलीफ है। अगर इसका कोई परमानेंट सोल्यूशन हो जाए तो बहुत अच्छा है। अभी मैंने देखा यहाँ प्राइमरी स्कूल के कुछ बच्चे भी जो है इस तरफ से गुजर रहे थे, वो यहाँ पे, और ये जो गंदे जानवर सब चल रहे हैं, सुअर वगैरह, और बच्चे इस कूड़े के अंबार के ऊपर भी चढ़ करके खड़े हो जाते हैं स्कूल के बच्चे। तो इस तरह तो काफ़ी खतरा लगता है उस जानवर, वो अक्सर हमला भी करता है। तो इस तरह से यहाँ के लोगों को तो इसके बारे में स्टेप उठाना चाहिए। हाँ उठाना चाहिए, इसमें तो दो राय नहीं है। और कुत्तों का भी जो है जमावड़ा रहता है। अक्सर कुत्ते सुबह की नमाज के वक्त हमारे पर खुद हमलावर हुआ है। अच्छा हाँ, अभी एक साहब बता रहे थे कि इधर से जाने वाले बच्चे के ऊपर या किसी के ऊपर भी जो है वो जो जानवर है सुअर, वो भी जो है हमला कर देता है। तो ये तो काफ़ी खतरनाक है। रहती है ना घर का सामान कचरा वगैरह, तो जानवर तो। सजेशन देंगे आप? सजेशन तो यही है कि मुनासिब जगह देख के कहीं पे इंतजाम किया जाए। यहाँ पर तो मुनासिब, या फिर घर में डस्टबिन दे दिया जाए, लोग अपने कचरे दे दिया जाए डस्टबिन, और आकर के जो है वो गाड़ी वाले जैसे आते हैं लेके सिटी पे जाके आते हैं, तो वो लोग सब अपना अपना कचरा जो है वो सिटी वाले को डालें। यही सही सोल्यूशन है, यही मेन है। और क्या, और तो कहीं भी रास्ता आपको जगह कहाँ मिलेगा, सब तो फिर रोड के किनारे ही है। बेस्ट यही है कि कचरा वाले लोग आते जो हैं वो अपना अपना घर में रखें, डस्टबिन में जो है उनको जब सुबह सुबह आते हैं वो लोग सिटी पे जाते हैं तो उनको दे दिया जाए। थैंक यू, बहुत अच्छा सजेशन आपने दिया, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
बिहार दर्शन न्यूज़ प्रकर शाहिद अहमद।